अगर आप भी अपनी वीडियो में यूज होने वाले वायरल साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हैं तो मैं आपको बताऊंगा आप फ्री में वायरल साउंड इफेक्ट कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। यहाँ पर सर्च करना है माई इंस्टेंट। इस वाली एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए, यहाँ पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको सभी वायरल साउंड इफेक्ट इजीली फ्री में मिल जाएंगे। पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट है जैसे इस प्रकार के। यहाँ पर आपको सभी वायरल साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। आप यहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पर आपको इसी प्रकार की इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी।